दोस्तों, सोशल मीडिया पर अक्सर देखा जाता है कि लोग खाने पीने की चीज़ों को शेयर करते हैं। ऐसे वीडियोस काफ़ी वायरल भी होते हैं। आम लोग तो खाने पीने के शौकीन है ही, जानवर भी बेहद शौकीन होते हैं। सोशल मीडिया पर गाय का एक वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। वीडियो भी जरा हट के है। वायरल वीडियो में देखा जाता है कि एक गाय अपने बच्चे के साथ गोलगप्पे का स्वाद ले रही है। ये वीडियो सबको हैरान कर देने वाला है, इसलिए वायरल भी हो रहा है। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक गोलगप्पे वाला गाय और उसके बछड़े को गोलगप्पे खिला रहा है। गोलगप्पे खाते हुए गाय को पहली बार देखा जा रहा है। सोशल मीडिया पर वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।